शहनाई वादक बैठे हुए हैं, शहनाई बजा रहे हैं बहुत ही खूबसूरत तरीके से। नमस्कार दोस्तों, मैं मोहित सोनी बम चिप बनारस चैनल में आप लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज आया हूं मैं बहुत ही प्राचीन मंदिर, आपको बताना चाहता हूं यह मंदिर बटुक भैरव जी के नाम से फेमस है और यह काशी में स्थित यह मंदिर आपको मिलेगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ दर्शनार्थियों का भीड़ कितना तांता लगा हुआ है। यहाँ पर लोग आते हैं दर्शन के लिए, बहुत दूर दूर से आया करते। कहते हैं ना कि काशी में अगर आप आएँ और बटुक भैरव नहीं आए तो अधूरे रहेगा आपका ये तीर्थ यात्रा, अधूरा रहेगा या आपका दर्शन। तो एक बार जब भी कोई टूरिस्ट अगर काशी में आता है तो बटुक भैरव जी का दर्शन आकर अवश्य करे। जो भी यात्री काशी में आते हैं, जो भी तीर्थयात्री आते हैं काशी में, एक बार आप जरूर बटुक भैरव का दर्शन करने आइए दोस्तों, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। और बहुत ही ज़्यादा भीड़ जैसे आपको दिख रही होगी, यहाँ पर काफ़ी भक्तगण आए हुए हैं और मैं भी दर्शन करने वाला हूँ अब से, और शांतिपूर्वक मैं दर्शन करूंगा और बाबा का दर्शन आप लोगों को बटुक भैरव जी का कराऊंगा। आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर कितनी लंबी कतार लगी हुई है लाइन की, और काफ़ी भक्त आते हैं दर्शन के लिए और हर एक की मनोकामना पूर्ण होती है। यहाँ भक्त लाइन लगाकर दर्शन किया करते हैं और यहाँ पर जो लोग दर्शन करते हैं बटुक भैरव के मंदिर में, तो देख सकते हैं कि यहाँ पर लोग हाजिरी लगाते हैं बाबा का दर्शन प्राप्त करने के बाद। ये तरीका है हाजिरी लगाने का। आप देख सकते हैं कितना मग्न होकर भक्त यहाँ हाजिरी लगा रहे हैं, बहुत सुंदर तरीके से। देख सकते हैं कि बच्चे भी बजाते हैं यहाँ पर, आप लोग देख सकते हैं। पशुपतिनाथ के रूप में यहाँ पर शिव जी की शिवलिंग यहाँ स्थापित है, आप दर्शन कर पा रहे होंगे। यहाँ बहुत सारे भक्त आते हैं अपनी अपनी कामना। आप लोग देख सकते हैं बटुक भैरव मंदिर में यहाँ पर हवन कुंड में कैसे ये कुत्ता सोया हुआ है। बटुक भैरव जी की सवारी कुत्ते होते हैं। दर्शनार्थियों लगातार उनकी कतार लगी है यहाँ पर मंदिर। पुजारी जी हैं यहाँ पर मंदिर में रहते हैं ये। तो यहाँ पर कहाँ से लोग आते हैं और बाबा की क्या कृपा है बटुक भैरव जी की, थोड़ा बताइए। बटुक भैरव का यहाँ पे यही कृपा है कि जो कोई आता है दर्शन पूजन करता है, बाबा का खपड़ मानता है, उसका हर एक मनोकामना पूर्ण होता है। कलकत्ता है, दिल्ली है, बम्बई है, मद्रास है, चेन्नई है, उड़ीसा है, तमिलनाडु है, सब जगह से आदमी आते जाते हैं। जी जी जी। हाँ, यहाँ के जो पूजा पाठ कोई कराना होता है, हमारे महंत भास्करपुरी जी के माध्यम के द्वारा सब पूजा पाठ यहाँ होता है। अच्छा, हर मतलब जैसे भी पूजा आपको करानी है यहाँ। हाँ, तो हमारे महंत भास्करपुरी जी से आप भेंट मुलाकात करेंगे, उनसे माध्यम के जरिए सब पूजा पाठ यहाँ होता है। बाबा के श्रृंगार भी उनसे माध्यम के जरिए होता है। जी। हमेशा जब हो तब बाबा के यहाँ श्रृंगार होता रहता है। और यहाँ आरती वगैरह कब होती है? आरती 8 बजे होता है और गर्मी के सीजन में 8:30 बजे होता है, जाड़ा में 8 बजे। और 5 प्रकार का भोग लगता है यहाँ डेली। दो बोतल से खप्पड़ भरा जाता है डेली। दो बोतल मदिरा चढ़ाई जाती है। और 5 प्रकार भोग लगता है, मीट मछली अंडा बारा सब कुछ रहता है उसमें। अच्छा अच्छा। यह डेली बाबा का लगता है। और भक्त लोग भी ले आके चढ़ाते हैं अपना मीट मछली मुर्गा दारू शराब सब चढ़ाते हैं। अच्छा अच्छा। बाबा को सब कुछ चढ़ता है। सब कुछ चढ़ता है, उनको सब कुछ मंजूर है, स्वीकार है बाबा को। हाँ। तो बहुत ही अच्छा लगा आपसे बात करके, थैंक यू। इतनी अच्छी तरीके से सारी बातें क्लियर कर दी, आप लोग को पूरी जानकारी मिल गई होगी। तो आप देख सकते हैं कितनी भीड़ है यहाँ पर, कैसे कैसे भक्त आए हुए हैं और बहुत दूर दूर से यहाँ आया करते हैं भक्त। दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, गुजरात, मतलब कहाँ से भक्त आते हैं बाबा के दर्शन करने। और यह मंदिर आपको मिलेगा कामाख्या, वाराणसी के कामाख्या क्षेत्र में यह मंदिर मिलेगा। अब देर नहीं करूँगा, आप देख सकते हैं कि कितनी लंबी कतार लगी हुई है यहाँ पर। और मैं अभी पीछे था और मेरे पीछे भी काफ़ी लोग लग गए हैं।
आदि भैरव स्वयंभू जी की जय। अष्टी भैरव आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आदि भैरव स्वयंभू जी स्वयं प्रकट हुए हैं और इस मंदिर में आप लोग दर्शन कर पा रहे होंगे। आप नजदीक से दिखाइए, आदि भैरव स्वयंभू का ये दर्शन कीजिए आप लोग। दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ कि 21 मंगलवार 21 सप्तवार यहाँ पर दर्शन करने से आपको कहते हैं कि यहाँ पर बुटुक भैरव का दर्शन प्राप्त करने से सारी मनोकामना पूर्ण होती है, ऐसी मान्यता है इस मंदिर की। आप देख सकते हैं काफ़ी भक्त आते हैं और फेरा भी लेते हैं, और जैसे कि मैं आपको यहाँ मस्तक टेकते हैं, यहाँ पर आते हैं। और कि अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट में जय बटुक भैरव लिखना ना भूलें। फिर मिलेंगे कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और मस्त रहिए दोस्तों। थैंक यू।